इनका फर्स्ट डे है हमारी छत पर और बतखें भी वो देख लें माशाल्लाह से एंजॉय कर रही हैं। सुबह मैंने फ़र्स्ट टाइम इन्हें आगे छोड़ दिया था ताकि ये दाना पानी जो है वो खा पी लें। तो मुर्गियों के मैंने अभी छोड़ा है और ये अभी इनको रोटियां वगैरह बना के डाल दी हैं, कुछ भिगोई हुई रोटियां भी रखी हैं उधर बॉल में और मूंजी भी पड़ी है, इधर कनक भी डाली थी वो भी खा लिया माशाल्लाह इन्होंने। तो अब ये रात की कल की मेथी पड़ी हुई थी तो वो खा रहे हैं। मैं कहा थोड़ा सा एंजॉय कर लें फिर उसके बाद इनको बंद कर देंगे। वो जो हमारी काली मुर्गी है उसको मैं मुर्गियों के साथ नहीं बंद करता, वो इस वजह से कि वो इसे मारती हैं और मैं इन्हें बतखों के साथ ही रखता हूँ क्योंकि वो फर्स्ट डे से ही बतखों के साथ रहती हैं। तो इस वजह से उसे वो दिखा मार रही हैं उन्हें।